दिल की बीमारी से पीड़ित एक बूढ़ा आदमी आर्टिकल देखता है जिसमें लीच थेरेपी के बारे में बताया था। वो बहुत इफेक्टिव होती है तो उसने तुरंत अपॉइंटमेंट बुक कर दिया और जब बताई गई लोकेशन पर पहुंचा तो देखा कि ये एक बहुत पुराना हॉस्पिटल है और वहां उसे एक नर्स मिली। हॉस्पिटल में और कोई पेशेंट नहीं था तो नर्स ने बताया कि सभी चैन से अंदर सो रहे हैं। फिर उसने आदमी को बेड पर उल्टा लेटाया और उसके ऊपर छोटी छोटी लीच छोड़ दी और उसे आंख बंद करके सोने को कहा। थोड़ी देर बाद कमर पर वेट महसूस होने से आदमी की आंख खुली। उसने देखा कि कुछ अजीब से मॉन्स्टर उसका खून चूस रहे हैं जो आधे लीच और आधे इंसान हैं। वो उन्हें हटा नहीं पाया क्योंकि वो बहुत कमजोर हो गया था। तभी वो नर्स आई और कहने लगी, हिलो मत, मेरे ये बच्चे तुम्हारा दुख दर्द पीड़ा खत्म करके तुम्हें चैन से सुला देंगे।